अस्सलाम वालेकुम जी। अच्छा जी, मेरे काफ़ी सारे दोस्त मेरे फ्रेंड्स मेरे से पूछते हैं डीके भाई डॉग्स के लिए बेस्ट फूड बेस्ट डाइट सजेस्ट करें। तो अच्छा जी, मैं आज आपको एक बहुत ही हेल्दी डाइट बताने लगा हूँ जो रीज़नेबल प्राइस में डॉग फूड है, रॉवर नाम का। ठीक है, ये मैं अपने डॉग्स को रॉवर फूड दे रहा हूँ। ये अभी आप सबके सामने इनको चेक भी कराता हूँ खिला के, ये चेक करें। ये देखें जी किस तरह खा रहे हैं। तो मैं रिकमेंड करूंगा आप सबको कि अपने डॉग्स की अच्छी डाइट के लिए, अच्छी हेल्थ के लिए ये रॉवर फूड ट्राई करें और अच्छी डाइट दें इनको। शुक्रिया।